अस्सलामुअलैकुम, मैं हूँ फातिमा। आप सबको FM किड्स कुकिंग यूट्यूब चैनल में बहुत बहुत खुश आमदीद। आज हमारे किचन में बन रहे हैं बहुत ही मज़ेदार चिकन हॉट एंड सूर। तो चलिए शुरू करते हैं। इसके बनाने के लिए हमने लिया है 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, 1.5 टीस्पून नमक आप हस्बे जायका भी ले सकते हैं, 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर। उसके बाद हमने लिए 3 टेबलस्पून शिमला मिर्च, 3 टेबलस्पून कैबेज गोभी, 3 टेबलस्पून गाजर, 3 टेबलस्पून ग्रीन अनियन का हमने ग्रीन हिस्सा लिया है। इन सारी सब्जियों को आपने इस तरीके से काट लेना है। उसके बाद हमने लिया है 1 टीस्पून लहसुन अदरक चॉप किया हुआ। उसके बाद हमने लिया है चिली गार्लिक सॉस, ये हम 2 टेबलस्पून डालेंगे। हॉट चिली सॉस ये भी हम 1 टेबलस्पून डालेंगे। वाइट विनेगर ये हम 1 टेबलस्पून डालेंगे। सोया सॉस ये हम 1 टेबलस्पून डालेंगे। ऑयल डालेंगे हम 1 टेबलस्पून। चिकन लिया हमने आधा कप बॉईल की हुई। 2 टेबलस्पून हमने लिया है कॉर्नफ्लोर, 1 अंडा और ये चिकन स्टॉक लिया है हमने 1 लीटर। चिकन जब आप बॉईल करें तो आप चिकन को अलग करके उसका पानी जो है छान लें तो रेडी हो जाएगा हमारा चिकन स्टॉक। तो चलिए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं पैन में 1 टेबलस्पून ऑयल डालूँगी। हमने 1 टेबलस्पून ऑयल डाल दिया। अब मैं 1 टीस्पून लहसुन अदरक चॉप किया हुआ डालूंगी। चूल्हा हमने बिल्कुल लो फ्लेम पे रखा हुआ है। अब मैं लहसुन अदरक को हल्का सा फ्राई करूंगी। लहसुन अदरक हल्का सा फ्राई हो गया है। अब हम इसमें आधी प्याली चिकन ऐड करेंगे जो कि हमने पहले से बॉईल की हुई थी। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। 1 टीस्पून काली मिर्च का पाउडर, 1.5 टीस्पून नमक और 1 टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च। नमक आप हस्बे जायका भी डाल सकते हैं। इसे मिक्स करना है हमें। अब मैं इसमें 1 टीस्पून वाइट विनेगर ऐड करूँगी। 1 टेबलस्पून वाइट विनेगर ऐड करूँगी। ये 1 टेबलस्पून वाइट विनेगर ऐड हो गया। 1 टेबलस्पून सोया सॉस, 1 टेबलस्पून सोया सॉस और 1 टेबलस्पून हॉट चिली सॉस। ये 1 टेबलस्पून हॉट चिली सॉस और 2 टेबलस्पून हम इसमें चिली गार्लिक सॉस ऐड करेंगे। वन टेबलस्पून और ये 2 टेबलस्पून हमने इसमें चिली सॉस ऐड कर दिया, चिली गार्लिक सॉस। अब हम इसे मिक्स करेंगे। हल्का सा हमने इसे चंद सेकंड के लिए फ्राई करना है। माशाल्लाह माशाल्लाह इसमें से बहुत ज़्यादा प्यारी खुशबू आ रही है। चिकन फ्राई हो चुकी है। अब मैं इसमें 1 टीस्पून चीनी ऐड करूँगी। चीनी मैं बताना भूल गई थी। चीनी ऐड कर लिया मैंने। अब मैं इसमें 1 लीटर चिकन स्टॉक डालूँगी। मैंने इसमें 1 लीटर चिकन स्टॉक डाल दिया है। अब चिकन स्टॉक को हमने उबाल आने तक अच्छी तरीके से पकाना है मीडियम फ्लेम पे।
जब तक सूप बॉईल हो रहा है हम इसमें कॉर्नफ्लोर में पानी मिक्स कर लेंगे। 3 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर में मैं 2 टेबलस्पून पानी डाल रही हूँ। 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर में मैं 3 टेबलस्पून पानी डाला है मैंने। इसे हम अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। मिक्स हो गया है। अब हम अंडे को फेंट लेंगे। अंडे को हमने अच्छी तरीके से फेंट लिया है। चलें अब सूप की तरफ चलते हैं। सूप में उबाल आ गया है माशाल्लाह माशाल्लाह, आप ये देख सकते हैं। अब हम इसमें अपना 2 टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे। कॉर्नफ्लोर ऐड करते वक्त हमने इसे मिक्स करते रहना है। अब मैं इसमें अंडा ऐड करूँगी। माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त खुशबू आ रही है माशाल्लाह। ये बहुत ज़्यादा बनाने में भी ये बहुत ज़्यादा आसान है। अब हम इसमें सब्जियां ऐड करेंगे। 3 टेबलस्पून ग्रीन अनियन हरी प्याज, 3 टेबलस्पून कैरेट गाजर, 3 टेबलस्पून कैबेज गोभी और 3 टेबलस्पून कैप्सिकम शिमला मिर्च। सारी सब्जियां ऐड कर दी हमने इसमें। अब हमें इसे बस एक बार उबाल आने का इंतज़ार करना है। और लीजिए हमारा गर्मा गर्म सूप तैयार है। आप इसे सर्दियों में बहुत ज़्यादा इंजॉय कर सकते हैं। अब उबाल आ चुका है माशाल्लाह माशाल्लाह। अब मैं इसे बाउल में निकालूंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें हमारा सूप तैयार है माशाल्लाह माशाल्लाह। ये कितना ज़बरदस्त लग रहा है माशाल्लाह। और ये बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है। ये सर्दियों के लिए बेहतरीन रहता है। आप इसे घर में बनाएं, बहुत ज़्यादा इंजॉय करें। मेरे कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये रेसिपी कैसी लगेगी। लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और सब्सक्राइब करना भी बिल्कुल ना भूलें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में इंशाल्लाह। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।